बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जी, एक और वीडियो के साथ हम हाजिर हैं। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, कैसे हैं आप? और ये देखें जी, आज हम बना रहे हैं बीफ का सालन। तो ये हमने धो के कुकर में डाल लिया है। ये मैंने इनके प्याज जो वो काट के रखे हुए हैं, ये टमाटर और सब्ज़ मिर्च, ये लहसुन और ये अदरक का पेस्ट और ये हमारे दूसरे इंग्रेडिएंट्स। ये हमारे साथ सब शामिल करते जाएंगे। इसमें प्याज शामिल करते हैं, इसके साथ हम ये टमाटर और सब्ज़ मिर्च, इसके साथ जो है हम अपना जो हमने अदरक बना के रखा था वो शामिल करते हैं और 1 चम्मच इसमें हल्दी पाउडर, नमक जो है वो हस्बे ज़ायका और 1 चम्मच जो है सुरख पाउडर, सुरख मिर्च और 1 चम्मच जो है धला मिर्च। अब हम इसमें पानी शामिल करके अब हम इसको वेट लगा देंगे और तकरीबन 25 मिनट के लिए हम इसको यानी कि रखेंगे ताकि हमारा गोश्त अच्छी तरह से गल जाए। और ये है जब हमारा गोश्त वो गल तैयार हो चुका है, थोड़ा सा पानी हम इसको अच्छे से खुश्क कर लेंगे। फिर हम इसके अंदर घी डालेंगे। ये मैंने लहसुन पहले थोड़ा सा डाला था, हम थोड़ा सा जो है जो बाकी बचा था थोड़ा हम शामिल कर देंगे। इसको मैंने घी डाल दिया है, इसकी अच्छे से बनाई करेंगे। उसके बाद हम अपने जो आलू काट के रखें वो शामिल कर देंगे। ये धुआं गर्म होने की वजह से मेरी जो वीडियो है काफ़ी धुंधली हो गई है। तो हम आलू शामिल करते हैं, हम इसकी अच्छे से बनाई करेंगे। हम इसमें पानी डाला था, वो पानी पक चुका है हमारा। अब हम इसमें धनिया शामिल करेंगे और चूल्हे पर आँच पर रख देंगे ताकि इस पर थोड़ा सा घी आ जाए ऊपर। तो बस ये जो हमारा आलू गोश्त बनकर तैयार हो चुका है। तो आप भी बनाइए घर में, ज़रूर ट्राई करें और हमें अपनी दुआओं में याद रखें। हमारी वीडियो को लाइक करें, कमेंट करें, अपनी दुआओं में याद रखें। अल्लाह हाफ़िज़।